खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं।